अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय मिनी व्लॉग। जैसा कि आपको पता है गर्मियों का मौसम है और रात को भी काफ़ी ज़्यादा गर्मी हो गई थी और अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि सुबह सुबह टाइम बारिश काफ़ी ज़्यादा हो गई है। मौसम जो है ना काफ़ी खुशगवार हो गया है, ऊपर से मोल्ड का सीज़न भी है। और मैंने सोचा कि चले आज हम अपने बर्ड को जो है ना काले चने उबाल के वो देते हैं, तो वो ये माशाल्लाह इनको मैं देने लगा हूँ क्योंकि गर्मियों का मौसम है और बर्ड जो है ना सीड्स कम खाता है, जिसकी वजह से ऊपर से मोल्ड का सीज़न भी होता है। तो बर्ड के लिए काला चना बेहद ज़रूरी है इन दिनों। आप भी अपने बर्ड को दें।